ऐसा लगता है कि कोई हमें याद कर रहा है। उसके बाद हम सोचते हैं हो सकता है हमारा आज पेट ठीक नहीं है। फिर हम सोचते हैं कि हो सकता है हमने खाने में मिर्ची खा ली। तो ऐसा ही सोच जो है हम रखते हैं और हम कई बार उन चीज़ों के लिए छोटे छोटे एक्शंस नहीं ले सकते। तो मैं हूँ डॉक्टर डाइटिशियन दीपिका ए भाटिया। आज हम बात करने जा रहे हैं कि हिचकी के कारण क्या है और साथ में हम इसे जल्दी जल्दी कैसे ठीक कर सकते हैं, क्योंकि हिचकी आते ही हम बहुत परेशान हो जाते हैं। तो चलिए, हिचकी हमें इसलिए आती है क्योंकि कई बार हमारे जो नर्व्स के साथ प्रॉब्लम होती है, जो दिमाग और डायफ्राम के साथ जुड़ा हुआ होता है, उसमें छोटी मोटी प्रॉब्लम्स होती रहती हैं, तब हमें हिचकी आती है। जब हम मिर्ची वाला खाना खा लेते हैं तब हमें हिचकी आती है, या फिर हम बहुत ज़्यादा किसी काम को लेकर उत्तेजित होते हैं तब भी हिचकी आती है। हमारा अगर नर्वस सिस्टम यानी अगर हम बहुत ज़्यादा किसी काम के लिए नर्वस हैं तब भी हमें हिचकी आनी शुरू हो जाती है। तो ये बहुत छोटे छोटे कारण हैं जिसकी वजह से हिचकी आती है। आप लोगों ने रानी मुखर्जी की पिक्चर देखी होगी जिसमें उन्हें हिचकी आती थी, और दैट इज न्यूरो डिसऑर्डर। तो वो एक न्यूरो डिसऑर्डर था। अगर 3 घंटे तक हमें हिचकी बंद नहीं होती तो कोई ना कोई मेडिकल इश्यू जरूर है, तो उस पर हमें जरूर दिखाना चाहिए। लेकिन हिचकी को एकदम बंद करने के बहुत सारे कारण हैं, बहुत सारी चीजें हैं। तो हिचकी जैसे ही आए, सबसे पहले आपको उस पर्सन का मन भटका देना है कि हिचकी आई है, यानी आप ये कह सकते हैं कि कल भूकंप आने वाला है। उसको किसी भी तरीके से उसका मन भटका देंगे तो एकदम से जो है हिचकी बंद हो जाएगी। फिर आप ये कर सकते हैं कि उसकी गर्दन पर ठंडे पानी का सिकाई कर सकते हैं, यानी बर्फ की सिकाई कर सकते हैं, तब भी हिचकी बंद हो जाती है। आप उसे शहद चटा सकते हैं। आप आंवला पाउडर और शहद, ये दोनों चीजें भी दे सकते हैं। आप फिर क्या कर सकते हैं, आप पुदीने की पत्तियां और आंवला ये भी दे सकते हैं। ठंडा पानी पिला सकते हैं एकदम से। तो इन चीजों से आप हिचकियां बंद कर सकते हैं। ऐसे कई चीजें हैं जिससे आप हिचकियों को बंद कर सकते हैं। तो होप आपको ये छोटी सी वीडियो जरूर पसंद आई होगी, क्योंकि कुछ चीजें हमें घर में बैठकर ही चीजें ठीक कर लेनी चाहिए, हमें डॉक्टर्स के साथ भागना नहीं चाहिए। ये बहुत छोटे छोटे टिप्स हैं जो आप लोगों को पता होने चाहिए, ताकि आप लोग अवेयर रहें और घर में भी सब खुश रहें। तो खुश रहें, मस्त रहें और हमारी वीडियोस को लाइक करते रहें और शेयर करते रहें, सो दैट के सभी लोग खुश रहें। थैंक यू सो मच।